हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको शेयर करने जा रही हूँ ओप्पो A5 2020 का रिव्यू। तो जैसे मैं आपको पहले वाले वीडियो में दिखाया था कि मैंने इसे परचेज़ किया था और अभी मैं इसका रिव्यू करने जा रही हूँ कि मुझे 1 मंथ हो गया है इसे यूज़ करते हुए। तो कैसे इसकी सारे फीचर्स हैं और कैसा ये मोबाइल रहा है मेरे लिए। इसका अनबॉक्सिंग मैं आपको अपने फर्स्ट वीडियो में दिखा चुकी हूँ, जो क्रोमा से मैंने परचेज़ किया था, वहाँ पे मैंने इसका अनबॉक्सिंग भी किया था। बट मैं फिर भी आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके से पूरी डिटेलिंग में आपको ज़ूम करके दिखा नहीं पाई थी वहाँ पे। तो यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे इसकी पूरी डिटेलिंग दी हुई है, प्राइस दिया हुआ है, यहाँ पे 14,990 दिया हुआ है इसका प्राइस। स्क्रीन साइज और पूरा जो कैमरा, रियर कैमरा है इसका, पूरा उसकी डिटेलिंग दी है। तो यहाँ पे देखिए इसका कैमरा दिया हुआ है, जो इसका रियर कैमरा है वो 12 मेगापिक्सल का है और प्लस 8 मेगापिक्सल, प्लस 2 मेगापिक्सल और प्लस 2 मेगापिक्सल, और फ्रंट कैमरा जो है वो 8 मेगापिक्सल का है। और स्क्रीन साइज इसका दिया है 6.5 इंचेस। एचडी इसकी डिस्प्ले स्क्रीन है, इसका फुल एचडी डिस्प्ले नहीं है, आपको फुल एचडी इसमें नहीं मिलेगा। और बैटरी इसकी 5000 mAh की बैटरी है। और इसकी मेमोरी दी हुई है, मेमोरी इसकी जो रैम है इसका वो 3 GB रैम है, स्टोरेज 64 GB है और इसका वेट दिया है यहाँ पे आपको। इसकी पूरी डिटेलिंग आपको पूरी मैं लिखती जा रही हूँ, साइड में आप पढ़ सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके का पूरा डब्बा है यहाँ पे, ये पूरा बॉक्स है ऐसे। और अभी मैं इसे ओपन करती हूँ, ओपन करके दिखाती हूँ आपको। और इसके पीछे जो देखेंगे आप, बॉक्स के पीछे दिया हुआ है पूरा डिटेलिंग पूरी आपको मिल जाएगी। आप साइड में भी पढ़ सकते हो, आप डिब्बे में भी देख सकते हो बॉक्स में। तो यहाँ पे देखिए आप इसकी डिटेल साइड में दी हुई है, आप इसे पढ़ सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो चलिए अभी बॉक्स ओपन करते हैं और इसे देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या दिया है। तो इसे आराम से सॉफ्टली आप पुश करेंगे तो ये अपने आप ओपन हो जाएगा बॉक्स। और सबसे पहले ऊपर जो ये बॉक्स टाइप का दिख रहा है आपको, इसके अंदर इसका जो कवर है वो है मोबाइल का। तो इसमें मोबाइल का आपको कवर साथ में मिलेगा। सिम ट्रे निकालने के लिए जो पिन होती है वो भी साथ में इसके लगी हुई है यहाँ पे। और साथ में इसके कुछ मैनुअल्स आपको मिल जाएंगे इसके अंदर। मोबाइल के मैनुअल्स वगैरह जो होते हैं आप यूज़ करने के लिए पढ़ सकते हो, वो यहाँ पे दिए हुए हैं इसके साथ में। और ये इसका कवर है और साइड से आप इसे देख सकते हैं कितना मजबूत है। ये इसका कवर है वो काफ़ी थिक मिलेगा आपको। तो ये ड्यूरेबल है, इसका कवर काफ़ी टाइम तक चलेगा अगर आप चलाते हैं तो इसको। और ये है मोबाइल। तो ये आप देखेंगे इस तरीके से ये पूरा पैक था। अब इसको साइड रख देती हूँ मैं और देखते हैं इसके साथ में और भी क्या चीज़ें मिली हैं, तो वो देख लेते हैं। तो अभी इसे निकाल रहे हैं। और ईयरफोन इसमें नहीं दिए हुए हैं। जो आपका चार्जर है ये आपका फास्ट चार्जर नहीं है, ये एक नेगेटिव पॉइंट है इसका। ये देखिए इसका टाइप सी चार्जिंग केबल है और इसमें फास्ट चार्जिंग नहीं मिलेगा आपको। तो अभी देखिए मोबाइल देखते हैं। अभी जो इसमें कवर था इसके साथ में मोबाइल के अंदर, तो इसे निकाल देते हैं कवर से बाहर। और जो इसका कलर है वो डेजलिंग वाइट है और इसमें एक कलर आपको और मिल जाएगा, ब्लैक कलर मिल जाएगा। तो डेजलिंग वाइट ज़्यादा अट्रैक्टिव है कलर, तो वही मैंने परचेज़ किया है। और थोड़ा सा शाइन करता है, रेनबो कलर का लगता है जब आप इसे थोड़ा आगे पीछे शेक करेंगे मोबाइल को। तो इसमें फिंगरप्रिंट आपको स्कैनर मिल जाएगा। रियर कैमरा है वो 12 मेगापिक्सल का है और प्लस 8 मेगापिक्सल, प्लस 2 मेगापिक्सल और प्लस 2 मेगापिक्सल। और स्पीकर आपको दिख जाएगा और इसके बगल में आपको चार्जिंग स्लॉट मिल जाएगा। और ये माइक आपको मिल जाएगा, यहाँ पे बगल में इसके माइक है। यहाँ पे आपको 3.5 mm का जैक मिल जाएगा। तो यहीं पे आपको चारों चीज़ें मिल जाएंगी इसकी। तो ऊपर भी इसके कैमरा आपको मिल जाएगा। कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का है और ऊपर कैमरे के साथ में आपको यहाँ पे स्पीकर भी मिल जाएगा। तो दो तरफ इसके स्पीकर हैं। डॉल्बी साउंड है इसमें। उसकी बॉडी जो है वो आपको साइड से आपको मेटल की मिलेगी और प्लास्टिक की बॉडी मिलेगी। तो यहाँ पे आपको साइड में इसके पावर बटन मिल जाएगा। इधर साइड में आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन करने का जो ऑप्शन होता है मिल जाएगा। और उसी के बगल में आपको सिम ट्रे मिलेगी। यहाँ पे बगल में सिम ट्रे लगी हुई है। तो साइड से मैं आपको सिम निकाल के दिखाती हूँ। जो सिम ट्रे है उसे बाहर करते हैं, निकालते हैं, इसे लगा के इसे पुश करना है तो ये बाहर आ जाएगी निकल के। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है 2 नैनो सिम का और 1 मेमोरी कार्ड का। तो जो मेमोरी कार्ड है वो आपको 256 GB का आपको सपोर्ट करेगा इसमें। तो यहाँ से साइड से सिम लगा के अंदर डाल दूंगी मैं, तो आप देख सकते हो साइड में यहाँ पे कैमरे के पीछे आपको फिंगरप्रिंट अनलॉक का ऑप्शन मिल जाएगा। स्मूथली ओपन हो जाता है, जब भी आप हल्का सा भी लगाएंगे, टच करेंगे तो ओपन हो जाएगा तुरंत लॉक। जो टच पैड है वो काफ़ी स्मूथली चलता है, काफ़ी स्मूथ है। जो ऐप है वो आपको दिख रहे हैं। कुछ ऐप मैंने इसमें इंस्टॉल किए हैं और कुछ काफ़ी सारे ऐप इसमें पहले से ही इंस्टॉल थे। यूट्यूब इसमें पहले से इंस्टॉल था। तो अभी मैं ओपन करके आपको दिखाती हूँ। 720 तक आप इसे देख सकते हैं, उसके ऊपर आप नहीं देख सकते क्योंकि ये फुल एचडी नहीं है, मोबाइल एचडी है। तुम्हें हो क्या गया है? अरे ध्यान रखना चाहिए, कुछ हो जाता तुम गिर जाते तो बच्चे को चोट लग सकती थी। डैम इट।
तो ये देखिए यहाँ से फुल स्क्रीन को ये कवर कर रहा है। सोनालिका अनुराग के सामने कुछ और है और उसके पीठ पीछे कुछ और। ये सोनालिका जैसी नहीं। तो मैं साउंड में आपको दिखा रही हूँ किस तरीके का साउंड है, आप सुन सकते हैं। इसका ड्यूल स्पीकर है जो, उसका साउंड आप सुन सकते हैं। ऊपर से और नीचे से दोनों तरफ से साउंड आता है, सराउंड साउंड आता है और डॉल्बी साउंड है, तो काफी अच्छा लगता है। तो मैं आपको दिखाती हूँ साउंड टेस्ट करके कि वीडियो में कैसा इसका साउंड आता है। मंदिर और मस्जिद दोनों मिलेंगे। गुजरेगा इस देश की जिस गली से, मदद मिलेगी हर किसी को। मांगो या अली से या बजरंगबली से। तो मूवी के लिए और कोई भी आप वीडियो वगैरह देख रहे हो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन है ये मोबाइल का, क्योंकि इसका जो साउंड है और इसका जो बैटरी का जो 5000 mAh की जो बैटरी है, दो ऑप्शन इसके बहुत अच्छे हैं। तो अभी इसका फ़ोन का जो बैक कवर है वो मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। कैमरे को भी आपके सेव करेगा और कभी जो स्क्रैचेस वगैरह लग जाते हैं तो उससे भी आपको बचाएगा आपके मोबाइल को। तो बस एक माइनस पॉइंट ये होता है ट्रांसपेरेंट कवर, इसलिए मुझे नहीं अच्छा लगता कि बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, पीले टाइप के हो जाते हैं, येलोइश कलर के हो जाते हैं। कुशनिंग के लिए बस ये कवर अच्छा है, जो कुशन है इसका वो काफ़ी मोटा है तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है। तो अभी मैं आपको कुछ सैंपल्स दिखा रही हूँ फ़ोटो के अपने मोबाइल से। इसी मोबाइल से जो मैंने कुछ फ़ोटोज़ लिए हैं, कुछ वीडियोज़ का कैमरा टेस्ट किया है, तो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। तो जिसका बोके इफ़ेक्ट है वो काफ़ी अच्छा है, बैकग्राउंड ब्लर बहुत अच्छे से करता है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी लगती है फ़ोटो की। इसका ये फ्रंट कैमरे से जो मैंने सेल्फी लिया था वो भी है। तो लो लाइट में भी इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी आ रही है। और नाइट में जो सेल्फी वगैरह हम लेते हैं तो उसकी भी काफ़ी अच्छी इसकी लाइट है, तो आपको काफ़ी अच्छा दिख जाएगा आपको फ़ोटो। लाइट नहीं है, बिल्कुल अंधेरे में भी आप ले रहे हो तो फ़ोटो। तो मैं अभी कैमरे का जो EIS टेस्ट है वो कर रही हूँ। बाइक पे मैं देख रही हूँ इसका कैमरा कितना स्टेबिलिटी आती है। तो ये इसका स्लो मोशन क्लोज शॉट है। कैमरे की क्लैरिटी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलेगी अगर आप देख रहे हैं तो ये काफ़ी नेचुरल कलर लेता है। अभी करते हैं हम इसका 4K वीडियो शूट। तो जिसका 4K रिकॉर्डिंग है वो भी काफ़ी अच्छा है, बट इसमें स्टेबिलिटी नहीं है, स्टेबिलिटी आपको नहीं मिलेगी, कैमरा काफ़ी शेक करेगा।
हम वॉकिंग करते हुए इसकी स्टेबिलिटी चेक करते हैं कि कैसे स्टेबल रहता है, कितना स्टेबल होता है ये चलते टाइम। इसका माइक की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी आपको मिलेगी, जो साउंड है वो बहुत अच्छे से कैप्चर कर लेता है। तो इसको जो फोकस टेस्ट है वो भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप चलते चलते फोकस कर रहे हो तो तुरंत ही फोकस ले लेता है, टाइम नहीं लगाता है फोकस करने में। तो इसमें अगर आप स्लो मोशन रिकॉर्डिंग करते हैं वीडियो की तो आपको फुल एचडी इसमें नहीं मिलेगा, इसमें एचडी रिकॉर्डिंग मिलेगी आपको। जो इसका स्लो मोशन का वीडियो है वो आपको 30 fps पे ही रिकॉर्डिंग करेगा, तो उससे ऊपर नहीं करेगा। 30 fps पे ही आपकी रिकॉर्डिंग होगी स्लो मोशन की। जो अभी इसकी स्टेबिलिटी हम टेस्ट करते हैं, फुल एचडी की इसकी स्टेबिलिटी है। तो ये देखिए मैं इसका सेल्फी कैमरा टेस्ट कर रही हूँ और कैसा इसका क्वालिटी आ रहा है। और स्टेबलाइजेशन नहीं है, इसमें एक चीज़ दिख रही है कि इसमें स्टेबलाइजेशन नहीं है, कैमरा काफ़ी शेक कर रहा है। तो अभी हम इसका लो लाइट वीडियो टेस्ट कर रहे हैं, लो लाइट में कैसा वीडियो आता है। तो इस टाइम सनलाइट बिल्कुल जा चुकी थी, थोड़ा थोड़ा अंधेरा शुरू हो गया था होना, और इस टाइम कैसी रिकॉर्डिंग होती है ये आप देख सकते हो। फुल एचडी नाइट वीडियो ये शूट हो रहा है, इसमें बिल्कुल रात हो चुकी थी। और यहाँ पे किस तरीके का वीडियो शूट होता है उसके बाद अगर आप नाइट में इसका वीडियो शूट कर रहे हैं तो। अभी ये एक्सट्रीम लो लाइट में हम वीडियो शूट कर रहे हैं, तो किस तरीके का वीडियो आता है आप देख सकते हैं। नाइट में हम ले रहे हैं इसका स्लो मोशन वीडियो। इसका फाइनल रिव्यू दे रही हूँ समराइज करके कि क्या क्या इसमें है और क्या क्या इसमें नहीं है जो हो सकता था। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसका प्रॉस एंड कॉन्स लिखा हुआ है। तो यहाँ पे इसके प्रॉस दिए हैं, क्वाड कैमरा है, EIS वीडियो स्टेबिलिटी है, रियर कैमरा है और फुल HD वीडियो रिकॉर्डिंग है 1080 पे, और 30 FPS का इसका 4K वीडियो रिकॉर्डिंग है और 30 FPS स्लो मोशन वीडियो 720 पे इसकी रिकॉर्डिंग है 30 FPS में। तो फ्रंट कैमरे में आपको इसका ब्यूटिफिकेशन मिलेगा और पोर्ट्रेट मूड बैकग्राउंड ब्लर कर देगा आपकी फोटो को, और इसमें 5000 mAh की बैटरी है और रिवर्स इसकी चार्जिंग है। रिवर्स चार्जिंग का मतलब है कि अपने ही फ़ोन से आप किसी और मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हैं। अगर आपको अदर किसी मोबाइल को चार्ज करना है तो आपको उसके लिए टाइप सी कनेक्टर लेना पड़ेगा। डॉल्बी एटमॉस स्पीकर है और लाउड सराउंड साउंड है इसके अंदर। तो इसकी माइक की जो कैप्चर क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। उसका प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन 665। इसमें 3 GB का मैंने रैम लिया है और मेमोरी इसकी एक्सपेंडेबल है 256 GB तक। तो इसमें मिसिंग है इसके जो कॉन्स हैं, फ्रंट कैमरे में इसके स्टेबिलिटी नहीं है, EIS नहीं है इसके अंदर, फुल HD आपको डिस्प्ले नहीं मिलेगा। आप कभी भी कोई वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब से या कहीं से भी 30 FPS से ज़्यादा इसमें रिकॉर्डिंग नहीं हो सकती है। स्लो मोशन आप इसमें फुल HD में रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं। 4K वीडियो में इसकी स्टेबिलिटी आपको नहीं मिलेगी, EIS आपको नहीं मिलेगा इसके अंदर। इसमें फास्ट चार्जिंग नहीं है क्योंकि इसकी 5000 mAh की बैटरी है, तो उस हिसाब से ये काफ़ी टाइम लेता है चार्ज होने में। अगर फास्ट चार्जिंग होती तो ये काफ़ी जल्दी चार्ज हो सकता था। तो फिर भी आपको 12,000 अगर आप इसमें इन्वेस्ट कर रहे हो इस मोबाइल के अंदर तो काफ़ी अच्छा मुझे फ़ोन लगा है, काफ़ी अच्छे इसके अंदर फीचर्स हैं। और मैं इसकी जो रेटिंग मैं इसको देती हूँ 4 आउट ऑफ 5 रहेगी। तो मैंने इसकी जो एक पॉइंट काटा है वो फास्ट चार्जिंग जो नहीं है और फुल HD डिस्प्ले जो नहीं है इसमें। मेरी नीड के हिसाब से फ़ोन काफ़ी मुझे अच्छा लगा है और मुझे एक आधी जो प्रॉब्लम लगी है वो इतनी बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए मैं रिकमेंड करूँगी आपको ये मोबाइल। बट अगर आप अपनी नीड के हिसाब से देख सकते हैं, अगर आपको और भी अच्छा बेस्ट ऑप्शन मिलता है तो। बट लेकिन ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बेटर है, क्योंकि वीडियो के हिसाब से मुझे वीडियो की क्वालिटी बहुत अच्छी चाहिए थी, साउंड काफ़ी
अच्छा है इसका। और जो इसकी बैटरी बैकअप है वो भी काफ़ी अच्छी, काफ़ी देर तक आप अगर चार्ज नहीं करते हैं फ़ोन तो ये चलता है इसका बैटरी बैकअप। और मुझे जो मेन चाहिए था अपने वीडियोज़ के लिए EIS, वो इसके अंदर है। तो आप और भी फ़ोन चेक कर सकते हैं, आप अगर ऑफलाइन में जाके परचेज़ करेंगे तो काफ़ी फ़ोन आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, तो आप वहाँ भी चेक कर सकते हैं, आप ऑनलाइन भी देख सकते हैं। तो ये मेरा रिव्यू था जो मैंने आपसे शेयर किया। मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। Whenever your heart is broken